गतकाली आफ्टरनून 3:30 बेल दृश्य भुवनेश्वर वर्षा हठात आसला मेघ कर आगु मेघ घोड़े रखी वर्षा हठात आसला आसिक गोटे घंटा वर्षा है हल्का हल्का वर्षा है कि एत सुंदर वर्षा है एटमोस्फियर कूल डाउन करदेला और प्यूरीफाई करदेला जी डस्ट था सब बसीगला रास्ता घाट पूरा खाली बुलवा भारी मजा लगे गुड ड्राइविंग एक्सपीरियंस एंजॉयड।